अदरक, लहसुन और शहद का काढ़ा। सामग्री एक। अदरक एक छोटा टुकड़ा दो। लहसुन 2 से 3 कली। 3 शहद। 1 चम्मच 4 पानी। 1 कप बनाने की विधि। एक पानी को उबालें और उसमें अदरक और लहसुन डालें। 2 5 से 7 मिनट तक उबालें। 3 छान कर शहद मिलाएं और धीरे धीरे पिएं। फायदे एक, पुरानी खांसी और गले की सूजन में राहत देता है। 2 बैक्टीरिया और वायरस को खत्म करता है। 3 फेफड़ों को मजबूत बनाता है।